وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا فقال إنني من المسلمين. وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم تعلموا الفرائض والقرآن وعلموا الناس فإني مغبوز. صدق اللہ جل شانہ نے ہم سب کو ایک مذہب عطا فرمایا جس کا نام دین اسلام ہے، جو اللہ جل شانہ کو بہت زیادہ پسندیدہ ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام، ان الدین عند اللہ الاسلام. ساری کامیابی قیامت تک کے لیے اللہ نے دین اسلام کے اندر منحصر فرما دی. اس کے علاوہ کوئی طریقہ ایسا نہیں جس پر چل کر آدمی کامیاب ہو دنیا اور آخرت میں. اس کو ہم اپنے دماغ میں بٹھا لیں کہ دنیا کے بھی کامیابی اور آخرت کے بھی کامیابی یہ ساری کے ساری دین کے اوپر، دین کے اندر منحصر ہے اور دین کے اندر اللہ نے چھپائی ہے. خدا کی قسم، اگر دین سے ہٹ کر زندگی گزاری جائے گی، خواہ وہ کیسا بھی ہو، دنیا کا سب سے بڑا مالدار ہو، ساری حکومتوں کا مالک ہو، خدا کے قسم وہ ذلیل ہوگا، وہ خوار ہو جائے گا. اللہ نے دین کے اندر ہی کامیابی کو چھپایا ہے. وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ، بالکل واضح اعلان کیا گیا. وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ، جو دین اسلام کو چھوڑ کر زندگی گزاریں گے، کبھی ان سے ہرگز ان کو وہ طریقہ قبول نہیں کیا جائے گا. اور قیامت تک کے لیے اللہ نے ساری کامیابی منحصر کر دی. خواہ ڈاکٹر ہو یا انجینئر ہو، خواہ دیہاتی ہو یا شہری ہو، جو بھی ہو، کہاں کا بھی ہو، مرد ہو یا عورت ہو، عرب کا ہو یا عجم کا ہو، ساری کامیابی قیامت تک کے لیے اللہ نے اب دین اسلام کے اندر جمع کر دی. اس سے ہٹ کر کوئی کامیاب نہیں ہو سکتا. کامیابی کا دھوکہ ہوگا، خدا کی قسم وہ کامیابی نہیں ہوگی. ہاں، کامیابی کا دھوکہ تو ہوگا کہ میں بھی کامیاب ہوں. لوگ اس کے شر سے بچنے کے لیے ادب کریں گے. اگر دینداری نہیں ہوگی تو یاد رکھے، لوگ شر سے بچنے کے لیے اس کا استقبال کریں گے، مگر دل کے اندر اس کا احترام نہیں ہوگا. ایک سانپ نکل آیا کونے سے، اب لوگ کھڑے ہو گئے. اب سانپ میاں کہہ رہے ہیں کہ جی میں تو بڑا عزت والا ہوں، لوگ میرے لیے کھڑے ہو گئے. لوگ اس کے لیے کیوں کھڑے ہوئے؟ اس سے شر سے بچنے کے لیے، اس کے شر سے بچنے کے لیے کھڑے ہوئے، اس کے اکرام کے لیے کھڑے نہیں ہوئے. دین اسلام کے علاوہ چلنے والے یقین جانے لوگ ان کے شر سے بچنے کے لیے ان کو سلام کر لیتے ہیں. وہ یہ نہ سمجھیں کہ ہم بھی کامیاب ہو گئے. کامیابی اللہ نے دین میں رکھی ہے، اور وہ دین، اور اللہ نے ہمارے اوپر ایک بہت بڑا کرم یہ کیا کہ ہمیں دین اسلام عطا فرمایا اور ہمارے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرما کر ہمیں ان کی امت کے اندر پیدا فرما دیا. اور اعلان دین اسلام پر چلنا، یاد رکھیے، سب کے لیے ضروری ہے. اس لیے اللہ نے دین اسلام کو بہت آسان کر دیا. جو چیز، ذرا غور کیجئے، جو چیز زیادہ ضروری ہوتی ہے اللہ اس کو آسان کر دیتے ہیں، اس کو عام فرما دیتے ہیں. ہوا بہت ضروری ہے، اللہ نے اس کو عام فرما دیا. پانی بہت ضروری ہے، اس کے بغیر آدمی زندہ نہیں رہتا، تو اللہ نے پانی کو عام کر دیا. ہر وہ چیز جو زیادہ ضروری ہوتی ہے اللہ نے اس کو عام کیا. جو ہر ایک کی ضرورت کی چیز نہیں ہوتی وہ مشکل ہو جاتی ہے. دین پر چلنا ہر آدمی کے لیے ضروری ہے، اس لیے اللہ نے دین کو بہت آسان کر دیا. ما جعل علیکم فی الدین من حرج،
कुरान में अल्लाह ने कहा, देखो हमने तुमको ऐसा दीन दिया जिसके अंदर कोई तंगी नहीं, बहुत आसान है। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र, अल्लाह ने तुम्हें दीन दिया जो बहुत आसान है। वला युरीदु बिकुमुल उस्र, अल्लाह तुम्हारे लिए मुशक्कत को नहीं चाहते, अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी को चाहते। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसाहा, अल्लाह ने आदमी पर ऐसी मुशक्कत नहीं डाली जो कि मुश्किल हो जाए, बहुत आसान है। अद्दीनु युस्रुन, मेरे नबी ने एक छोटे से जुमले में बड़ा जानदार जुमला, लोग मुहद्दिसीन इसकी तफसीर बयान करते रहते हैं, खत्म नहीं होगी, छोटा सा जुमला है, अद्दीनु युस्रुन, दीन तो सरापा और दीन तो आसानी का नाम है। किसी किस्म की कोई तंगी नहीं, किसी किस्म की इसमें कोई परेशानी नहीं, क्योंकि दीन हर आदमी की ज़रूरत है, हर मर्द की ज़रूरत, हर औरत की ज़रूरत, हर देहाती की ज़रूरत, हर शहरी की ज़रूरत है, इसलिए अल्लाह ने दीन को बहुत आसान कर दिया। नमाज है, कितना आसान कर दिया, अगर वजू नहीं कर सकते तयम्मुम कर लो, और तयम्मुम भी नहीं कर सकते, पानी ना पानी है, कोई भी ऐसी जगह हो गई तो उलमा कहते हैं कि वैसे ही नमाज पढ़ ले, वजू नहीं कर सकता, तयम्मुम करने की इजाज़त दे दी, खड़े होके नमाज नहीं पढ़ सकते, बैठ के पढ़ने की इजाज़त दे दी, कितना आसान कर दिया। जवानी की, अभी जवानी है, ताकत है, नवाफिल पढ़ता है ये, और बूढ़ा हो गया नवाफिल नहीं पढ़ सकता, सेहतमंदी के अंदर ये इबादत कर रहा है, बीमार हो गया वो इबादत नहीं कर पा रहा, तो जवानी की इबादत का उसको सवाब मिल रहा है और सेहतमंदी के ज़माने के अंदर का उसको सवाब मिल रहा है, अगरचे वो बूढ़ा ही, अगरचे वो बीमार भी हो गया। पहले वो अव्वाबीन की 20 रकात पढ़ता था जवानी के अंदर, अब एक रकात भी नहीं पढ़ता अव्वाबीन की, मगर इसको सवाब कौन से मिलेगा, 20 रकात का मिलेगा, कितना आसान है। फितरतल्लाहिल्लज़ी फतरन्नासा अलैहा, अल्लाह ने दीन इस्लाम को तुम्हारे फितरत के मुताबिक, तुम्हारी तबीयत के मुताबिक बनाया है। दुनिया में और कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो कि इतना आसान हो जितना दीन आसान है। फितरत अल्लाहिल्लज़ी फतरन्नासा अलैहा, मुँह से आदमी खाता है, शरीयत कहती मुँह से खाओ, किसी और जगह से खाने को नहीं कहती शरीयत, पाँव से चलता है तो पाँव ही से चलने का हुक्म है, कान से सुनता है कान ही से सुनने का हुक्म है, किसी और जगह से शरीयत ने हुक्म नहीं दिया। हाँ, कुछ पाबंदियाँ लगा दी, कदम से इस तरह चलो, कान से इस तरह सुनो, नाक से इस तरह इन चीज़ों को सूंघो, दिमाग से इन चीज़ों को सोचो, कुछ थोड़ी सी पाबंदी लगा दी, वरना इंसान दीन इस्लाम तो अल्लाह ने फितरत के मुताबिक बनाया। अब हमारे लिए शरीयत पे चलना मुश्किल क्यों, हमने अपनी तबीयतों को ख़राब कर लिया। अगर जिस फितरत के ऊपर इंसान को पैदा किया गया, कुल्लु मौलूदिन आला फितरत इस्लाम, हर पैदा होने वाला फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, जब आदमी अपने फितरत को ख़राब करता है, अपने कल्ब सलीम को गलत करता है, अब इसके लिए दीन पर चलना मुश्किल हो गया। जैसे कि बीमार आदमी के लिए मीठी चीज़ कड़वी लगती है, गाड़ी के अंदर वो जा रहा है, वो ये देखते हैं चांद दौड़ रहा है, हालांकि चांद नहीं उसकी गाड़ी दौड़ रही है, गाड़ी के अंदर से देखता है कि दरख्त भाग रहे हैं, हालांकि दरख्त भाग नहीं रहे बल्कि उसकी गाड़ी भाग रही है। आदमी जब अपनी फितरत को ख़राब करता है, अपने कल्ब सलीम को ख़राब करता है, तो उसके लिए आसान चीज़ मुश्किल लग जाती है। खुदा की कसम, दीन से ज़्यादा आसान चीज़ कोई नहीं है, इसीलिए अल्लाह ने सारी इंसानियत को दीन पर आने को कहा, सारी इंसानियत दीन पर आ जाए। अगर मुश्किल होता तो अल्लाह ये ना फरमाते ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसाहा, अल्लाह ने कोई मुश्किल हुक्म नहीं दिया जिस पे चलना इंसान के लिए मुश्किल। तो क्या ख्याल है, पूरे दीन पे चलेंगे इंशाअल्लाह, उदखुलु बिस्सिल्मि काफ्फा, मुकम्मल इस्लाम के अंदर दाखिल हो जाओ। हजरत मुआइन इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह से लोगों ने पूछा, हजरत आप तबलीग से क्या चाहते हैं, हजरत ने फरमाया
जमीउ मा जा बिहिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो चीज़ें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए उन सारी चीज़ों के ऊपर उम्मत दोबारा आ जाए। और एक मौके पर फरमाया कि जिस सतह पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी वक्त के अंदर दीन को छोड़ा था वो सतह उम्मत के अंदर दोबारा आ जाए, और इंशाल्लाह आएगी, ज़रूर आएगा। बस दीन पे आने के लिए मेहनत शर्त, दीन आएगा मेहनत के साथ। अगर हम सब ये मजमा बैठा हुआ नियत कर ले कि इंशाल्लाह हमने मेहनत करनी है, अगर मेहनत करने का जज्बा पैदा किया, चंद दिनों की बात है, फिर देखें कब्र के अंदर मजे ही मजे होंगे, और पूरी दुनिया के अंदर इंशाल्लाह दीन चमकेगा, और चमकने के लिए जरिया अल्लाह मुझे और आपको बनाएंगे। क्या जो जज्बात हमारे होंगे, हाँ, जो जज्बात के ऊपर अल्लाह की तरफ से फैसले होंगे, जो कुछ भी हो जाए पूरी दुनिया के अंदर अल्लाह करे दीन आम हो जाए। अयन कुसुद्दीन वाला हय्यून, अयन कुसुद्दीन वाला हय्यून। हाँ, हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से जाने के बाद, जबकि चारों तरफ इर्तदाद आ रहा था, वह कफरा मिन अल अरब, अरब के अंदर भी बददीनी आ गई, लोग नए नए जो लोगों ने नबूवत का दावा किया था उनकी तरफ चले गए, कुछ लोग बुतपरस्ती की तरफ चले गए। वकफरा मन कफरा मिन अल अरब, उस मौके पर हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला जिन्होंने कुर्बानी दी थी, ये कुर्बानी का जुमला है, जिनकी इब्तिदा से लेकर आखिर वक्त तक कुर्बानी कुर्बानी थी, उन्होंने जुमला कहा जो तारीख के किताबों में बड़ा रोशन अल्फाज से लिखा जाता है, अयन कुसुद्दीन वाला हय्यून, अबू बकर जिंदा नहीं रह सकता अगर दीन के अंदर किसी किस्म की कमी आती। हम तो कहते हैं दीन में कमी आती रहे, हमसे क्या, हमारा घर का चूल्हा तो सही जले, सहाबा के चूल्हे कहाँ जलते थे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात आहा उनके लिए सजाई गई। अगर नबी जी दुनिया में ना आना होता तो कायनात सजाई ना जाती, ना आसमान बनाया जाता, ना जमीन बिछाई जाती, ना दरख्तों को उगाया जाता, ना समंदरों को बहाया जाता। मेरे नबी के खातिर ये सब कुछ किया गया, और मेरे नबी के घर का क्या हाल था, इन्ना कुन्ना नंजुरु इलल हिलाल सुम्मल हिलाल सुम्मल हिलाल, दो दो महीने ऐसे गुजरे हैं। अम्मा आयशा फरमाती हैं, और ये बुखारी की रवायत है, कोई ज़ईफ रवायत नहीं है, लोग कहते हैं तबलीग वाले ज़ईफ रवायतें सुनाते, बुखारी की रवायत में आता है, तीन तीन चांद दो दो महीने हम ऐसे देखते थे, और माओ की दुफी अबियात, हमारे घरों के अंदर नौ घरों में से किसी एक घर के अंदर भी चूल्हा नहीं चलता। ये नहीं था कि एक घर के अंदर खाना पक गया बाकी घरों पे तकसीम हो गया, और माओ की दुफी अबियात रसूलुल्लाह, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी घर के अंदर चूल्हा नहीं चलता। ये कुर्बानी दी है मेरे नबी ने, इसी वजह, और अबू बकर ने कुर्बानी दी, पहले रेशम की दुकानों के माल सबसे बड़े मालदार मक्के की जिंदगी के अंदर अबू बकर थे, कुर्बानी दी, माल की कुर्बानी दी, जान की कुर्बानी दी। अम हसिबतुम अम तदखुलुल जन्ना वलम्मा यातिकुम मथलुल लदीना खलौ मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुल बासा वज़र्रा वज़ुलज़िलू हत्ता यकूलर रसूल। तुम जन्नत में जाने का दावा करते हो, अभी तक तुम्हारे ऊपर ना जानी मुशक्क़तें आईं ना माली मुशक्क़तें आईं, मेरे नबी ने जानी मुशक्क़त भी बर्दाश्त की, माली मुशक्क़त भी बर्दाश्त की, और सहाबा ने भी ये दोनों मुशक्क़तें बर्दाश्त की। थोड़ा सा अगर उम्मत उस जैसी नहीं, थोड़ा सा कर ले आज, यकीन जाने कि सहाबा ने तो बहुत कुछ किया, हमसे ये मुतालबा नहीं है, हमसे मुतालबा थोड़ा सा है, अगर ये कर डाला यकीन जाने पूरी दुनिया के अंदर सारे लोग जहन्नम से बचेंगे और सारे लोग जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। सदियों से लोग जहन्नम की तरफ दौड़, कभी हमें और आपको रोला नहीं, एक दो नहीं, मजमे का मजमा जहन्नम की तरफ भाग रहा है, ना दिनों ना रात अल्लाह की नाफरमानी में गुजर रहे, दिनों रात ना अल्लाह की नाफरमानी में गुजर रहे। कितने घर हैं जहाँ पे नमाजें पढ़ी जाती, कितने घर हैं जहाँ पे तिलावतें की जा रही है, खुद सोचिए। हम
लोग भाग रहे जहन्नम की तरफ, हम तो कहते हैं उनकी कब्र अब उनकी, हमारी तो नहीं। भाइयों ये जुमले भी सही नहीं, सारी इंसानियत का रुख मोड़ रहा है, कहें इंशाअल्लाह। थोड़ा सा जोर लगा लें, हजरत अबू बकर का जुमला हम सब याद करें, अयल कुसुद्दीन वाला हयोन, क्या कहा, अयल कुसुद्दीन वाला हयोन, क्या दीन के अंदर जरा बराबर भी कमी आए, वाला हयोन। अल्लाह कहते हैं मुतकल्लिम का सीगा है, मैं जिंदा रहूं हो नहीं सकता ही। बज़ाहिर तो यूं होना चाहिए वलहनु हयोन, साहबा तुम तो नबी की सोबत याफ्ता हो, तुम लोग जिंदा हो, और दुनिया के अंदर दीन का दीन मिट रहा हो तो हम कैसे जिंदा रहेंगे। नहीं, पूरी दुनिया के अंदर दीन को सही रुख पर लाना ये अबू बकर के जिम्मे है। वाना हयोन, बात समझ में क्या कहा, वाना हयोन, मैं जिंदा नहीं रह सकता अगर नबी जी के दीन के अंदर जर्रा बराबर कमी आई। क्यों, दीन के कमी का क्या मतलब, लोग जन्नत के बजाय जहन्नम की तरफ जाएंगे, यही तो मतलब होगा। दीन पे नहीं चलेंगे तो कहाँ जाएंगे, बोलो, जहन्नम की तरफ, जन्नत की तरफ तो नहीं जाएंगे। तो भाइयों सारी उम्मत का रुख, सारे लोगों का रुख बदलेंगे, कहें इंशाअल्लाह। कौन कौन आजम करते हैं, अपने आजम को दिखाएं अल्लाह को। सहाबा ने बदर के मौके पर अपने आजम को दिखाया और कहा या रसूल अल्लाह आप हमें हुक्म देंगे पहाड़ के ऊपर से नीचे कूद जाने का, हम नहीं पूछेंगे। क्या आपने ये क्यों कहा, हम तो आपकी इताअत करें। आप समुंदर में कूद जाने का हुक्म देंगे, हम ऐसा करके रहेंगे। हमें इतना मुश्किल हुक्म नहीं है, बहुत आसान। इसी के लिए अल्लाह ने एक बहुत मुबारक महीना रमजान का हमें दे रहे हैं। चंद दिनों के बाद ये रमजान मुबारक का महीना आ रहा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान से पहले रमजान के एहतिमाम की और एहतराम की सहाबा को तरगीब दिया करते थे। 11 महीने के अंदर जो बरकतें नाजिल होती है और रमजान के अंदर उससे वो नहीं बल्कि उससे भी ज्यादा रहमतें नाजिल होती। पूरे साल के अंदर गोया के अल्लाह की रहमतें आसमान से ऐसी नाजिल होती जैसे कि बूंदा बांदी, और रमजान के अंदर ऐसी नाजिल होती है जैसे मौसलाधार बारिश होती है। पूरे रमजान के अंदर 24 घंटे के अंदर एक दुआ कबूल हो रही है, जिसका वल्ला तो हर दुआ कबूल होती जिसका अल्लाह के नबी ने कहा, और रमजान के अंदर सारी दुआएं कबूल होती। तो ये रमजान का मुबारक महीना अल्लाह का महीना है, इसको हम इसके अंदर तो जोर लगा लें, क्या ख्याल है, करेंगे इंशाल्लाह। ये रमजान का मुबारक महीना अल्लाह मुझे और आपको दे रहे हैं, अपने फजल से दे रहे हैं। पिछले मई साल के अंदर मालूम नहीं कितने लोग जिंदा थे और कितने लोग नहीं थे, जिंदा कितने लोग थे आज वो नहीं। जहन्नम से बचाव के लिए अल्लाह ने रमजान का मुबारक महीना हम सबको अता किया। रमजान के अंदर जहन्नम के दरवाजे बंद हो गए। दुआ करें ए अल्लाह तू बंद करेगा फिर उम्मत के लिए कभी दरवाजा ना खोल, सारी उम्मत इताअत के ऊपर आ जाए। ए अल्लाह तेरे नबी के ने कहा था सारी इंसानियत के कुलूब अल्लाह के दो उंगलियों के दरमियान में है, युकल्लिबुहा कैफा यशा, जिस तरह अल्लाह चाहते हैं मोड़ देते हैं। ए अल्लाह अब तो रमजान की बरकत से सारे इंसानों के कुलूब को ए अल्लाह तो इताअत की तरफ मुतवज्जे फरमा दे। ए अल्लाह अब तो जहन्नम के दरवाजों को जो तू बंद करेगा हमेशा के लिए सबके लिए बंद कर, क्या कह रहे, करेंगे इंशाअल्लाह। कौन कौन मेहनत करेंगे रमजान में, हमें नहीं मालूम जहन्नम क्या है। मेरे नबी ने बयान किया, थोड़ा सा बयान किया, सहाबा की चीखें निकल गई। बात अजीब, कुरान को सिर्फ देखे ना, हदीस तो अलग है, कुरान को देखें। रुबमा यबतुल्लजीन कबरू लौकानू मुस्लिमीन, रुबमा यबतुल्लजीन कबरू लौकानू मुस्लिमीन, 14वें सिपारे की पहली आयत कुरान में देख लीजिए। जहन्नमी लोग जहन्नम में चले गए,
भड़कती हुई आग देख ली, वहां पर जाकर जल गए, जल रहे सही हो रहे, जल रहे सही हो रहे। फिर कहते हैं रुबमा यबदुल लजीर कबरो, जब जहन्नम से सारे कलमे पढ़ने वालों को निकाला जा रहा है, जिसने जिंदगी में एक दफे भी कलमा पढ़ लिया, एक दफे भी अल्लाह का इकरार कर लिया, अब उसको भी निकालो, उसको भी निकालो। अंबिया अलैहिस्सलाम शिफात कर रहे हैं, दोस्त दोस्त की सिफारिश कर रहा है, फरिश्ते सिफारिश कर रहे हैं, आखिर में बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनको कोई भी नहीं जानता अल्लाह के सिवा। तो अल्लाह मियां भी जहन्नम से लोगों को निकालेंगे। जब सबको निकाल लिया गया, अब जहन्नम में जो लोग रह गए वो ये जुमला कह रहे हैं, रुबमा यबतुल लदीना कबरो लव कानू मुस्लिमीन, काश कि हम एक दफे तो दुनिया के अंदर कलमा पढ़ लेते। दरवाजा बंद, अब कभी नहीं खुलेगा। दुनिया का कानून ये है कि आदमी जला खत्म हो गया, आदमी जला, हाथ जला, पांव जला, मगर दिल के अंदर, दिल पर जब आग पहुंचती है तो आदमी मर जाता है। और कुरान कहता है वमा अदरा कमल हुतमा नारुल्लाहिल मुकदा अल्लती तत्तलियु अलल अफिदा इन्नहा अलैहिम मुसदा फी अमदी मुमद्ददा। तुमको क्या मालूम कि हुतमा क्या है? हुतमा तो वो आग है जो कि इंसान के दिल से जिसकी इब्तिदा की जाएगी और आदमी मरेगा भी नहीं। मुश्किल तो ये है, आदमी मर जाए, खत्म हो जाए। या मालिक लियग़ज़ी अलैना रब्बुक, या मालिक लियग़ज़ी अलैना रब्बुक। जहन्नम का दरोगा जिसका नाम मालिक है, आदमी जहन्नमी आदमी उसको कहेगा अल्लाह मियां हमारी बात को नहीं सुनते, तुम अल्लाह से दरख्वास्त कर दो, या मालिक लियग़ज़ी अलैना रब्बुक, हम जन्नत नहीं चाहते, बस हमें तो सिर्फ क्या कर दिया जाए, सिर्फ हमें जला के खत्म कर दिया जाए बस। दुनिया के अंदर हम देखते थे लोगों को जल के खाक हो जाते थे, खत्म हो जाते थे, उनका मामला खत्म कर दिया हो जाता था। ये तो अजीब आग है। कुल्लमा नज़िदत जुनूदहुम बदलनाहुम जुनूदन गैरहा लियज़ूकुल अज़ाब। जब एक मर्तबा जहन्नम की आग आदमी को जलाएगी, दोबारा से ही किया जाएगा। मुफस्सिर कुरान हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अगर दुनिया का दिन और रात हो तो पता है कितनी मर्तबा जहन्नम की आग जलाएगी? 70,000 मर्तबा इंसान को जहन्नम की आग जलाएगी और 70,000 मर्तबा दोबारा सही किया जाएगा और कहा जाएगा लियज़ूकुल अज़ाब, अज़ाब चखो। दुनिया के अंदर तुमने बड़े अल्लाह के अहकामात को तोड़ा था। भाइयों मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ, रमज़ान का मुबारक महीना अल्लाह ने इसीलिए दिया, मेरे नबी ने कहा जहन्नम के दरवाजे बंद हो रहे, सिर्फ अपने लिए नहीं सारी इंसानियत के लिए जहन्नम के दरवाजों को बंद करवाएंगे, कहें इंशाअल्लाह। और सिर्फ अपने लिए जन्नत के दरवाजे नहीं, सारी इंसानियत के लिए जन्नत के दरवाजों को हमेशा के लिए खुलवाएंगे, कहें इंशाअल्लाह। तो मैं याद कर रहा था कि अल्लाह ने रमजान मुबारक का महीना दे रहे, इसके अंदर खूब मेहनत करेंगे, ज़रा तवज्जो कीजिए, अल्लाह खूब मेहनत करेंगे, ऐसी मेहनत कि अल्लाह को रहम आ जाए, ऐसी मेहनत कि अल्लाह को रहम आ जाए, अल्लाह फैसला फरमा दे और सबके लिए अल्लाह जहन्नम के बचाव का फैसला कर दे और सबके लिए अल्लाह जन्नत के लिए फैसला कर दे। मजे वाली जिंदगी। वसारिउ इला मगफरतिम मिन रब्बिकुम व जन्नतिल अर्ज़ुहा समावाति वल अर्ज़ उद्दत लिल मुत्तकीन। हाँ, गोया कि अल्लाह मियां ने आज के लिए ये आयत, क़यामत तक के लिए कुरान की आयत, हर जमाने के लिए, हर मजमे के लिए। वसारिउ इला मगफरतिम मिन रब्बिकुम, अल्लाह जल्ले शानहु फरमा रहे दौड़ो जन्नत की तरफ। हम सबको क्या कह रहे, दौड़ो जन्नत की तरफ। वसारिउ इला मगफरतिम मिन रब्बिकुम, उसमें क्या होगा, तुम्हारी मगफरत भी होगी और अल्लाह तुम्हारे लिए जन्नत का फैसला करेंगे। मजे की जिंदगी होगी, जहां से कभी कुछ खुशी के अंदर कभी गमी नहीं आएगी। मेरे नबी ने एक मरतबा फरमाया, अगर जन्नत के
अगर जन्नत की हूरों के हमारे हजरत मौलाना सईद अहमद खान साहब रहमतुल्लाह अलैह को देखने वाले बहुत से लोग होंगे, किसने किसने देखा, इन्होंने देखा, इन्होंने बहुत से लोगों ने, मौलाना बड़ी अजीब अजीब बातें फरमाते थे। मौलाना एक मौके में फरमाया, कुरान के अंदर आयतें तलाश करो, सबसे ज्यादा जन्नत की नेमतों को बयान करने के लिए अल्लाह ने जन्नत की हूरों का तज़किरा किया और चीज़ों का भी जिक्र किया, मगर जन्नत की औरतों का ज़्यादा तज़किरा किया। इंसान की रग़बत होती है, अल्लाह ने इसकी तरफ भी आदमी को तरगीब दी, मकसूद तो अल्लाह की रजा है, तरगीब दी, देखो वहाँ पे कैसा क्या कुछ मिलेगा। मेरे नबी ने एक मौके पर फरमाया कि अगर जन्नत की दो जन्नत की औरतों का जिसको हूर कहते हैं, अगर दो तीन बाल को बैतुल्लाह के ऊपर उतार दिया जाए, दुनिया का बिल्कुल बराबर का हिस्सा, सेंटर जो है ये क्या है, बैतुल्लाह है, इधर इधर सब बराबर है, अगर दो तीन बाल को बैतुल्लाह पे उतार दिया जाए तो क्या होगा, सारी दुनिया के अंदर खुशबू। ओए ये क्या हो गया, मदनी मस्जिद में खुशबू आ गई, ये क्या हो गया, बैतुल्लाह के ऊपर बाल है तो यहाँ पर खुशबू कैसे और पूरी दुनिया के अंदर सूरज की रोशनी मध्यम पड़ जाएगी और उसकी रोशनी ज्यादा हो जाएगी। हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास फरमाते हैं, लोगों अजीब बात फरमाई अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने, लोगों चेहरे में खूबसूरती होती है, बालों में कम होती। जब उस औरत का जन्नत की हूर का बाल इतना खूबसूरत होगा, फिर तुम क्या तसव्वुर करते हो उसका चेहरा कैसा खूबसूरत होगा। मेरे नबी ने बहुत कुछ किया, ऐसी जन्नत और जहन्नम को बयान किया। हजरत वहाँ इलियास साहब रहमतुल्लाह ने अंबिया के वाकयात को, मरने के बाद के वाकयात को और जन्नत जहन्नम को खूब बयान करते थे। ऐसी रग़बत, इतना शौक पैदा हो जाए कि उसी के लिए हमारे कदम उठे, दुनिया के लिए कभी कदम ना उठे, बहुत बयान करते थे हजरत वहाँ इलियास, जो बड़ों से सुनो। तो अल्लाह ने बहुत बहुत मजे की जिंदगी बनाई है वहां की। फलाता लमुन अफसोन, अजीब अजीब जुमले हैं कुरान के, एक एक जुमले के अंदर कितने जखीरे अल्लाह ने छुपाए हुए। फलाता लमुन अफसोन मा उख्फिया लहुम मिन कुर्रति आयुन, जन्नत के अंदर क्या क्या नेमतें अल्लाह ने तुम्हारे लिए छुपाए हुआ है, दुनिया के अंदर तुम्हें बताया नहीं जा सकता। इंसान की अकल छोटी सी है, इंसान की अकल छोटी थी और जन्नत की नेमतें बड़ी बड़ी, इंसान की अकल में वो नेमतों के बारे में आदमी सोच भी नहीं सकता। माला समय कुरान हदीस पाक में कहा गया, माला आइन रात वला उजुन समियत वला खतर आला अकल बे बशर, इंसान की सोच वहां तक नहीं जा सकती जहां अल्लाह ने जन्नत की नेमतों को बुलाया। अल्लाह उसकी तरफ हमें दावत दे। रमजान मुबारक का महीना, खास करके ये महीना है कि जहन्नम के दरवाजे को अपने लिए सारी इंसानियत के लिए बंद करवाएं और जन्नत का दरवाजा अपने लिए सारी इंसानियत के लिए खुलवाएं। करेंगे इंशाल्लाह, कौन कौन करेगा भाई, अल्लाह का महीना है, इसके अंदर दूसरे काम ना करें, अल्लाह का महीना है, इसके अंदर खूब मेहनत करेंगे। हाँ, अल्लाह ने देखे, तवज्जो करें, बड़ी अजीब बात, अल्लाह ने क़यामत तक के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और खुलफाए राशिदीन के ज़माने को नमूना बनाया। किसका बनाया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और खुलफाए राशिदीन के ज़माने को क़यामत तक के लिए नमूना बनाया है। जो कुछ क़यामत तक आने वाला है इन पांचों की शख्सियात के अंदर वो अल्लाह ने डाले ताकि क़यामत तक के लिए नमूना बन जाए। अलैकुम बिसुन्नती वसुन्नती खुलफाए राशिदीन, तुम्हारे ऊपर लाजिम है मेरी तरीकों पर और खुलफाए राशिदीन ने जो कुछ करेंगे उनके तरीकों पर चलोगे कामयाब हो जाओगे। ख्वाह तुम 14वीं सदी में होगे या 15वीं सदी में हो, अल्लाह ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के अंदर दूसरी सदी के अंदर गज़वे बदर को डाला। कौन सी सदी, मदीना आने के बाद दूसरा साल चल रहा है, दूसरा साल 313 है, मुसलमान कितने
तीन सामने कितने हैं? हाँ, 1,000। उनके ऊपर सारे, मैं गजवे बदर के वाकया नहीं सुना रहा, सिर्फ एक बात अर्ज करूं, सारी चीजें उनके पास, हथियार उनके पास, औरतों को लेकर आए, शराब को लेकर आए, कि जीतना हमारे ऊपर 100% है। ये तो ना खा सकते, इनके पास ना खाने को है ना पहनने को है, खड़े तो हो नहीं सकते ये भूख की वजह से, ये हमसे क्या जंग करेंगे? बस मिनटों में इनको खत्म करते हैं, फिर बदर ही के मकाम पर हम नाचेंगे, गाएंगे, शराबे पिएंगे और गाने गाएंगे, सारा कुछ करेंगे। अल्लाह ने क्या निजाम दिखाया, बदर का मौका है, 313। अगरचे इनकी कैफियत यही थी, पूरे जिस्म पे कपड़े नहीं, खाने को नहीं है और पहनने को पूरा कपड़ा नहीं है, मगर जब अल्लाह के हुक्म के ऊपर और नबी के कहने के ऊपर ये आए, अल्लाह ने दिखा दिया, कयामत तक के लिए लोगों के लिए इबरत बना दी। देखो, जब भी तुम अल्लाह के हुक्म को नबी के तरीकों पर करोगे, हालात जैसे भी होंगे, अल्लाह तुमको कामयाब करेंगे। बदर का मार्का है, 17 रमजान है, कौन सा रमजान है, 17 रमजान है, दुनिया वालों ने देखा कि वो 1,000 भाग रहे, 70 गिरफ्तार हो रहे हैं, 70 मारे गए, कत्ल कर दिए गए। ये कौन सा महीना था, बोलो, रमजान के अंदर। और अल्लाह ने आसमान पर फैसला किया, कहां पर, आसमान पर अल्लाह ने इनको देखा, एक तरफ बेटा है, दूसरी तरफ बाप, एक तरफ भांजा है, दूसरी तरफ मामू है, एक तरफ भतीजा है, दूसरी तरफ चचा है, एक तरफ भाई, दूसरी तरफ भाई, एक दूसरे के पीछे, ये नहीं कहते, ये कहते ये अल्लाह का दुश्मन है, इसको हम नहीं छोड़ेंगे। अब्दुल रहमान इब्ने अबी बकर ने ये कहा, अब्बा जान, एक ऐसा मौका आ गया था कि आप मेरे तलवार की जद में आ गए थे, मैंने तो अब्बा समझ के छोड़ दिया था। फरमाने लगे, बेटा, अगर तू मेरे जद में आता तो मैं अल्लाह का दुश्मन समझ के तुझे कत्ल कर देता। याद रखे, बेटे को बाप से इतनी मोहब्बत नहीं होती जितना बाप को बेटे से मोहब्बत होती। हाँ, ये कानून है दुनिया का, बाप को बेटे से जितनी ज्यादा मोहब्बत होती है, औलाद को बाप से इतनी मोहब्बत नहीं होती। अब अबू बकर कह रहे, मैं अल्लाह का दुश्मन समझ के तुझे कत्ल कर, तू एक दूसरे के सामने जब कैदी आ रहे हैं, सहाबा के जज्बात तो देखे। हजरत अबू बकर ये कह, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला कह रहे हैं, या रसूल अल्लाह, ये सब दुश्मन है, हम सब इनके रिश्तेदार हैं, जो जिसका रिश्तेदार है उसके हवाले करो, वो अपने रिश्तेदार की गर्दन उड़ा। ये जब ये जज्बात अल्लाह ने आसमान पे देखे, कोई मामूली बात नहीं है, कहना मुझे यहां पर बैठ के आसान है, आपको सुनना आसान है, थोड़ा सा बेटी और बेटे को तकलीफ हो जाए, आदमी दीन को छोड़ देता है। बेटी ने यूं कह दिया, बेटे ने यूं कह दिया, ये कोई मामूली बात है? हजरत उमर जैसा आदमी ये कह रहे हैं कि हर आदमी अपने रिश्तेदार को कत्ल करे कि मुकाबिल में आए अल्लाह रसूल के। अल्लाह ने ये जज्बात देखे सहाबा के, और यूं आसमान पर फैसला हो गया कि अब दुनिया के अंदर हमने दीन को फैलाना है। ये कब फैसला हुआ, 17 रमजान को कब फैसला हुआ, आसमान पे फैसला हो रहा है, फैसला करने वाला कौन, अल्लाह जल्ले शानहु रमजान के अंदर फैसला कर रहे हैं, किसके, सहाबा के जज्बात पर। पूरी दुनिया के अंदर थोड़े से मुसलमान थे, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो उस मौके पर, बदर के मौके पर कह दिया, इन तुहलिक हाज़िहि अल-असाबा, ए अल्लाह, ये थोड़े से मुसलमान अगर शहीद हो जाते हैं फिर तेरा नाम लेने वाला कौन होगा दुनिया में, क्योंकि यही मुसलमान है, और दुनिया के अंदर और मुसलमान भी नहीं है। मगर सहाबा ने अपने जज्बात को दिखाया। भाइयों, दिल के अज़ाइम को हम बुलंद करें,
दिल के अजाइम होंगे, अल्लाह आज भी वो फैसला कर सकते हैं। अल्लाह के फैसले के अंदर कोई कमी नहीं है। हम बदले, अल्लाह का फैसला नहीं बदला, अल्लाह का कानून नहीं बदला। क्या ख्याल है, करवाएंगे फैसला? कौन करवाएगा? हाथ उठाने से काम नहीं बनेगा। सहाबा ने हाथ नहीं उठाया, मैदान के अंदर पहुंच गए थे। और इसके बाद क्या हुआ? चंद साल के बाद फतेह मक्का हुआ है। चंद साल के बाद वो मक्के वाले जिन्होंने 21 साल तक मेरे नबी को तंग किया, कितने साल तक? 21 साल तक तंग किया है। लोगों की जबान पे ये जुमला था, आज तो नबी जी बदला लेंगे सबसे, आज तो बदले का दिन है। हजरत सुफियान, अबू सुफियान की बीवी हिंदा, वो कहने लगी अपने बाप, उन्होंने वादा किया था एक दूसरे से कि हम सब कुछ कर लेंगे, मुसलमान नहीं होंगे। जब अबू सुफियान मुसलमान हो गए तो उनकी बीवी ने कहा, तू कैसा बुजदिल आदमी, मैं औरत जात हूँ, मैंने तो अपना आजम पूरा किया हुआ है कि मैं मुसलमान नहीं होंगी और तू मुसलमान हो गया, कैसा बुजदिल है, कैसा बुजदिल है। और फिर क्या हुआ, रात का वक्त हुआ है, फतेह मक्का की रात है, सारे लोग मुसलमान हो रहे हैं और मेरे नबी ने कहा, आज मैं वो जुमला कहूंगा जो मेरे भाई यूसुफ ने कहा था, ला तसरीब अलैकुम अल्यौम, ला तसरीब अलैकुम अल्यौम, आज किसी से कोई बदला नहीं होगा। बड़े बड़े काफिरों का नबी ने नाम लिया, अबू सुफियान के घर के अंदर कोई दाखिल हो गया तो वो भी अमन के अंदर, फला के घर के अंदर दाखिल हो गया वो भी अमन के अंदर। लोगों ने कहा ये तो अमल कम है, नबी ने अपनी सखावत का ऐलान किया, जो भी अपने दरवाजे को बंद कर ले वो सारे के सारे अमल के अंदर, चलो सबके लिए माफी। रात हुई है, रात हुई, सन्नाटा हो गया, सन्नाटा हो गया रात, कोई चलत फिरत नहीं। सारे मक्के के चौधरी आज सोच रहे हैं कि दुनिया की तारीख ये बताती है, फातह कौम जो होती है जब वो फतह करती है तो चरागा करती है, नाच गाना करती है, शोर मचाती है। आज देखो तो सही क्या हो रहा है, गलियों में घूम रहे कोई नजर नहीं आ रहा। 10,000 सहाबा जो मदीने से आए हैं कोई नजर नहीं आ रहा, कहाँ चले गए? रातों रात जमीन खा गई, आसमान ने उसको उचक लिया, क्या हो गया? हिंदा उसी में थी, अबू सुफियान की बीवी रजी अल्लाह ताला अन्हा बाद में बनी, उसी में थी। कहने की मैं घूमती रही, देखती रही, क्या कहां चले? ये 10,000 का मजमा बैतुल्लाह के अंदर लोग, कोई सिजदे में है, कोई रुकू के अंदर है, कोई मुल्तसम पे लिपटा हुआ, और लोगों की हिदायत की दुआ। इनका जैसी सख्त औरत सुबह हुई है वो नबी की खिदमत में दौड़ती हुई गई और इस्लाम को पकड़ी। अल्लाह ऐसे लोगों को हिदायत देंगे जिसको हम सोच भी नहीं सकते। हाँ, 10 ऐसे लोग थे मक्के के अंदर जिन्होंने कसमें खाई थी, अपनी बात को मजबूत किया था, हम मर जाएंगे मगर इस्लाम कबूल नहीं करेंगे। कुछ औरतें थी, कुछ मर्द थे, कसमें खा बैठे थे सब कुछ हो जाएगा, हम इस्लाम कबूल नहीं करेंगे। मगर एक वक्त ही आया कि ये 10 के 10 इस्लाम में दाखिल हो गए। कोई बता सकता था? खालिद इब्ने वलीद, वलीद का बेटा खालिद जिसका नाम है, जिसकी वजह से, उसकी अकल की वजह से ओहद के अंदर 70 मुसलमान शहीद हो रहे, हयात हमजा उसी में से थे, वह हमजा दो असदुल्लाह व असद रसूली, अल्लाह के शेरों में से शेर थे। 70 सहाबा बड़े बड़े शहीद हो रहे, क्या कोई सोच सकता था वलीद का बेटा खालिद ये भी मुसलमान होगा? कितने लोग थे उनके बारे में सोचना भी मुश्किल था,
मगर जब इन लोगों ने कुर्बानियां दी हैं तो आसमान वालों ने क्या फैसला किया? फतेह मक्का के ऊपर फैसला हो रहा है जमीन के ऊपर कि इस्लाम को आम कर दिया। बदर के अंदर क्या हुआ? दोबारा अर्थ करो, बदर में यह हुआ कि अल्लाह ने आसमान पे फैसला किया था, सहाबा के कुर्बानियों को देखकर, सहाबा के जज्बात को देखकर आसमान पे फैसला हुआ था कि दुनिया के अंदर इस्लाम को आम करेंगे। और फतेह मक्का के मौके पर क्या हुआ? अल्लाह ने जमीन पर उसका जहूर कर दिया। ये दोनों काम कब हुए? बोलो, रमजान मुबारक के अंदर हुए। ये दोनों काम कब हुए? रमजान मुबारक के। अल्लाह करे, अल्लाह करे, अल्लाह करे कि ये रमजान भी सारी इंसानियत के हिदायत का अल्लाह इसको जरिया बना दे। लोगों ने बड़ी कुर्बानियां दी, हम तो यहाँ पे आके बैठ गए, हमारे बड़ों ने तबलीग के लिए कितनी कुर्बानियां दी। वहां शहीद अहमद खान साहब एक जगह फरमाने लगे, मुरादाबाद में हमारी जमात थी हिंदुस्तान में, सुबह निकले लोगों ने मारा, किसी भी मोहल्ले में जाते थे मारते थे, किसी भी मोहल्ले में जाते थे लोग पत्थर मारते थे। रात हो गई, रात की तन्हाई के अंदर हमने एक कब्रिस्तान में जाके पला ली। हम वैसे यहाँ पे नहीं बैठे, लोगों ने बड़ी कुर्बानी, बहुत कुर्बानी दी, पर थोड़ी सी कुर्बानी की और जरूरत, थोड़ी सी हिम्मत करेंगे, अल्लाह को अपना जज्बात दिखा दे, ए अल्लाह दीन के फैलाने के लिए, ए अल्लाह हम सच्चे हैं, ए अल्लाह सारी इंसानियत का तू रुख मोड़ दे, सारी इंसानियत परेशान है, मुख्तलिफ किस्म के हालात आ रहे, पहले मुसलमान परेशान थे अब सारी इंसानियत परेशान है, अल्लाह सबका रुजू करना चाहते हैं अपनी तरफ। वला नुज़ीकन्नहुम मिन अल-अज़ाबिल अदना दून अल-अज़ाबिल अकबर लअल्लहुम यरजिऊन। अल्लाह हालात को भेजते हैं थोड़े से, सारी अल्लाह हालात को भेजते हैं थोड़े से ताकि लोगों का रुजू अल्लाह की तरफ हो जाए और क़यामत के दिन के बड़े अज़ाब से सब बच जाए। सारे इंसान, सारा मुसलमान नहीं, सारे इंसान परेशान, कोई रास्ता नहीं है, खुदा की कसम एक रास्ता है, वो रास्ता कौन सा है? दीन पे चलने का, और वो रास्ता मेरे और आपके पास है, दूसरों के पास नहीं है, मेरे और आपके पास। तो इस रमजान को पक्का आजम करें कि इंशाल्लाह अल्लाह से फैसला करवाएंगे, अल्लाह से फैसला करवाएंगे कि है इंशाल्लाह। कौन कौन आजम करते हैं? रमजान का अगर मुबारक महीना अगर हम अल्लाह के रास्ते में निकल गए, यकीन जाने कुछ भी नहीं होगा। महाना इसाब रहमतुल्लाह ने बड़े अजीब आदमी, बड़े अजीब आदमी, एक दफे लोगों ने कहा महंगाई बहुत हो गई, कहाँ से खाएंगे? तो महाना इसाब ने बयान किया, उसका एक जुमला में अर्थ करूँ, अजीब बयान, फरमाने लगे खुदा की कसम सातों वो समुंदर के बिल्कुल तह के अंदर एक पत्थर है जिसके अंदर तुम्हारा खाने का एक दाना है, और जब तक वो पत्थर बाहर नहीं निकलेगा समुंदर के नीचे से, समुंदर के नीचे से पत्थर ऊपर नहीं आएगा, फटेगा नहीं, तुम खाओगे नहीं, तुम मर नहीं सकते। हाँ, वैसे नहीं अल्लाह ने हमें पैदा कर दिया। वमा मिन दाबतिन फिल अर्दी इल्ला अलल्लाहि रिज़्कुहा वयअलमु मुस्तकर्रहा वमुस्तौदा। जब तक जब दुनिया में इंसान आया उससे पहले अल्लाह ने रोजी इंसान के मुकर्रर कर दी। वकाइम मिन दाबतिन ला तहमिलु रिज़्कहा अल्लाहु यरज़ुकुहा वइयाकुम। तुम्हारे सामने से दरिंदे परिंदे छुपाए कितने गुजरते हैं, क्या अपने रोजी को उठाए फिरते हैं? अल्लाहु यरज़ुकुहा वैयाकुम, अल्लाह उनको भी रोजी देते हैं, अल्लाह तुमको भी रोजी देंगे। अला व इन्ना नफ्सल लन तबूता। अला का जुमला किसके लिए आता है? किसी अरब से पूछो, ये बुखारी साहब से पूछो, अला ऐसा लगता है दिमाग पे हथौड़ा मारा ही है। सुनो सुनो, अला वैन सल्लम तमूता हत्ता तस्तक मिला रिस्का। सुन लो, ये इसके खिलाफ हो नहीं सकता, जब तक तुम अपनी रोजी को पूरा नहीं करोगे तुम्हें मौत नहीं आ सकती। अल्लाह के रास्ते में निकलेंगे मर जाएंगे,
अल्लाह अल्लाह ऐसी बरकतें देंगे। मौलाना साहब ने फरमाया अल्लाह ऐसी जगह से रोजी देंगे जैसे कि अंबिया को रोजी देते थे, और अल्लाह ऐसे तुमको चमकाएंगे जैसे कि अल्लाह ने अंबिया को चमकाया। जाहिर नहीं होंगे, अल्लाह हमको चमका देंगे। दीन चमका हुआ है, जो भी दीन के ऊपर लगेगा अल्लाह उसको चमकाएंगे। सही है इंशाल्लाह। तो रमजान का मुबारक महीना घर बैठने का महीना नहीं, अल्लाह के रास्ते में लगेंगे। कहें इंशाल्लाह एक रमजान गुजारते हैं, अल्लाह को देखें कैसी मदद आएगी, अपनी गुनाहगार आंखों से हम देखेंगे। सही है, करेंगे इंशाल्लाह। कौन कौन करेगा भाई, अब जरा बैठ जाए, आज हल्के भी लगेंगे। बैठकर हमने कुछ सोचना भी है, तो तश्कील होगी, तश्कील के बाद भी हम बैठेंगे। एक तो ये आजम हम करेंगे कि रमजान का मुबारक महीना घर बैठने का महीना नहीं। हाँ, मैं क्या बताऊँ आपको, ये यूरोप जो फतह हुआ वलीद इब्ने अब्दुल मलिक के ज़माने में, मूसा इब्ने नसर और तारिक इब्ने ज़ियाद, नाम सुना है कभी? वलीद का ज़माना था, वलीद इब्ने, तो उसके ज़माने के अंदर ये फौज गई है मूसा इब्ने नसर की और तारिक इब्ने ज़ियाद की, कब गई है? रमजान के अंदर पहुंची। ईद का दिन है, कौन सा? ईद उल फितर है। तारिक इब्ने ज़ियाद जबर तारिक के ऊपर खड़े होकर 17 साल का नौजवान लड़का खुतबा देता है। तारीख ने बड़ी जगह दी है खुतबे को। उसने कहा सुनो, हम यहाँ पर दीन फैलाने के लिए आए, किश्तियाँ जला दो, वापसी का ख्याल छोड़ दो, यहाँ पर इस्लाम फैलेगा या यहाँ पर हमारी कब्रें बने, कोई तीसरा रास्ता नहीं। ये जज्बात थे मुसलमानों। ये कितने साल का लड़का है? अभी इसकी जिंदगी की बड़ी उमंगें बाकी है, यानी ये कि 80 साल का बूढ़ा है, सारे कुछ कर लिया, अब तो मर रही है, अभी इसकी ज़िंदगी की बड़ी ख्वाहिशात बाकी है। एक जज्बा उभरा हुआ था जिसने पूरी दुनिया के अंदर दीन को आम करवाया। ईद का मौका है और ये नौजवान लड़का खड़े होके खुतबा दे रहा है, उसकी बरकत है यूरोप के अंदर इस्लाम दाखिल हो रहा है। ये रमज़ान का मुबारक महीना मेहनत करने का महीना है, करेंगे इंशाल्लाह। तो ये नहीं है कि ईद आ रही हम कैसे निकलेंगे। हाँ, रमजान तो अल्लाह के रास्ते में गुजरे। सही है, तो एक तो ये नियत करें कि इंशाल्लाह रमजान का मुबारक महीना हम अल्लाह के रास्ते में गुजारेंगे। सही है, और खूब दुआएं मांगे उम्मत के लिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद खुसूसी आमाल थे रमजान के, वक्त बहुत ज्यादा हो गया वरना मैं बताता, चंद खुसूसी आमाल थे रमजान के, उसमें से एक ये था कि आप बहुत दुआएं मांगते थे, दुआएं बहुत मांगा करते थे रमजान के अंदर। हम भी खूब दुआएं मांगे, पूरी उम्मत को सामने रखकर दुआ मांगे, अपने बच्चे बच्ची के लिए नहीं, सारी इंसानियत के लिए दुआ मांगेंगे। अयन कुसुद्दीन अबाना हयो, दीन में कमी आ गई, ए अल्लाह में चस से मच नहीं हो रहा, ए अल्लाह मेरे गुनाह को माफ फरमा दे, और पूरी दुनिया के अंदर दीन को आम कर, करेंगे इंशाल्लाह। एक तो खूब दुआएं मांगेंगे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद अमाल में से एक अमल दुआ का है, खूब दुआएं मांगें। और रमजान का मुबारक महीना अल्लाह से मांग मांग के फैसला करवाए, क्योंकि रमजान का मुबारक महीना ही फैसला करवाने का महीना है। बदर और फतेह मक्का इसी में हो रहा है, ठीक है इंशाल्लाह। और पूरी दुनिया की हम नियत करें, आज तश्कील वाले के सामने तश्कील करें हम पूरी दुनिया में जाने की, दुनिया के हर मुल्क के अंदर, हर शहर के अंदर कराची वाले जमात दे सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं। सहाबा फतेह, सहाबा ये हज के मौके पर कितने थे? 1.25 लाख थे, 1,24,000 थे। कराची की आबादी कितनी है? 1.25 लाख से कम है। बोलो, दुनिया के हर मुल्क के और हर शहर के लिए हम जमातें बना सकते हैं। अजम तो करें, यह रमजान के अंदर ही हम नियत करें।
ठीक है इंशाल्लाह, अल्लाह इंशाल्लाह बावर फरमाएंगे, कबूल फरमाएंगे। और जिस तरह सहाबा के दौर के अंदर अल्लाह ने दीन को आम किया था, अल्लाह करे कि ये दुनिया के अंदर ये वक्त भी ऐसा आ जाए हमारी जिंदगी में, दुनिया के अंदर लोग समझ लें दीन पे चलेंगे तो कामयाब होंगे, और दीन पे नहीं चलेंगे अल्लाह बेड़ा गर्क कर देंगे, बर्बाद कर देंगे, दुनिया के अंदर भी बर्बाद होंगे आखिरत पे, ठीक है इंशाल्लाह। अल्लाह अपने अल्लाह दुनिया के अंदर लोगों को अपन की आंखों से दिखा दे, दीन पे चलने वाले कामयाब और दीन को छोड़ने वाले नाकाम हो जाए, ठीक है इंशाल्लाह। जरा चुप के बैठे रहे, तश्कील हो जाएगी, फिर हल्के भी लगेंगे। अच्छा, इसमें गुजारिश ये है कि जितने अहबाब अभी माशाल्लाह बात सुन रहे थे, फिक्र के साथ, तलब के साथ, अमल की नीयत से, हम और फिक्र के साथ, एक भी साथी ना उठे, एक भी साथी ना उठे। एक छोटी सी बात रखनी है, उसके बाद तश्कील शुरू होगी। तश्कील मुकम्मल इंशाल्लाह होगी, अमल मुकम्मल होगा, मुमालिक की जमातें भी बनेंगी, चिल्ले तीन चिल्ले की जमातें बनेंगी। मैं अर्ज कर देता हूँ, एक दफा अर्ज कर दूंगा, भाई जमाल अहमद खान साहब सेक्टर नंबर 5I, भाई जमाल अहमद खान साहब सेक्टर नंबर 5I पावर हाउस जामा मस्जिद अब्दुल अजीज, उनका बेटा असद मेंबर के पीछे इंतजार कर रहा है। भाई जमाल अहमद खान साहब सेक्टर www.darsequran.com